दोस्तों, अगर आपके घर में भी ऐसी सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है और उसके वॉशिंग यानी कि धोने वाले एरिया में से दड़ दड़ की आवाज़ आती है, तो आप उस आवाज़ को कैसे बंद कर सकते हो, यानी कि अपनी वॉशिंग मशीन को कैसे रिपेयर कर सकते हो। सबसे पहले तो मैं इसके वॉशिंग एरिया की आपको आवाज़ सुनाता हूँ, इसको मशीन को ऑन करके, और फिर इसको रिपेयर करना भी बताऊँगा। आवाज़ को अच्छी तरह सुनने के लिए आप हेडफोन का यूज़ कर सकते हैं। आपने देखा था जैसे मशीन खाली चल रही थी तो आवाज़ कम थी, और जैसे मैंने इसमें कपड़े डाले और इसकी आवाज़ बढ़ गई। तो इसी को ही रिपेयर करना है हमने। सबसे पहले इसके स्पिन व्हील के ऊपर एक कैप लगी होती है, उसको हम किसी पेचकस या टेस्टर से हटा लेते हैं। और फिर इसके अंदर देखिए मिट्टी है, थोड़ी मिट्टी साफ़ कर लेंगे। और इसके अंदर एक स्टड लगा होगा, यानी बोल्ट लगा हुआ है, उसको पहले खोल लेंगे। और जैसे इसमें पानी डाल के ज़्यादा कपड़े डलते हैं तो उसमें आवाज़ इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि दूसरे घर भी पता चल जाता है कि मशीन चल रही है। अब इसकी शाफ्ट चेक कर लेते हैं, क्योंकि शाफ्ट के अंदर प्ले ज़रूर होगी कि ये जो गड़गड़ कर रही है। और ये शाफ्ट में प्लेस को हमें मशीन को लेटाना पड़ेगा। मशीन को लेटाकर हमने बैक साइड के कवर को खोल लिया है। ये हमारी वॉशिंग एरिया की मोटर है, और ये साथ में एक पुली लगी हुई है, इस पर बेल्ट चढ़ी हुई है। तो ये पुली में देखिए कितनी प्ले है, यानी कि इसके गियर बॉक्स में दिक्कत है। और पहले इसकी जो बेल्ट है वो उतार लेते हैं, जो पुली और इस पर चढ़ी हुई है मोटर की पुली पे और गियर बॉक्स की पुल्ली पे, इसको उतार लेते हैं। और फिर ये पुल्ली का नट खोल लेते हैं किसी प्लास की सहायता से। नट हमने खोल लिया, अब पुल्ली उतार लेते हैं। पुल्ली हमने उतार ली है, साथ में स्प्रिंग वॉशर भी निकली है। और इसकी शाफ्ट चेक कर लेते हैं। शाफ्ट के अंदर काफ़ी प्ले है और इसमें ग्रीस भी बाहर निकल आई है, तो इसका जो गियर बॉक्स है वही चेंज होगा। पहले इसको गियर बॉक्स को खोल लेते हैं। इस गियर बॉक्स में 6 बोल्ट टाइट हैं, वो सभी हमने खोल लेने हैं। और बोल्ट खुलने के बाद इस गियर बॉक्स को निकाल लेते हैं। ये निकाल लिया हमने गियर बॉक्स, और ये देखिए पुल्ली भी निकाली। पुल्ली के अंदर ग्रीस भी लगी हुई है गियर बॉक्स की निकल के। और एक नया गियर बॉक्स हम ले आए हैं, साथ में पुल्ली भी हमें चेंज करनी है। पुल्ली हमें इसलिए चेंज करनी है कि अगर हम पुरानी पुल्ली लगाते हैं उसके अंदर अगर प्ले रही तो वो नए गियर बॉक्स को भी ख़राब कर देगी। नए गियर बॉक्स को इसमें सेट करते हैं और साथ में इसके जो स्टड है वो लगाते हैं। नया गियर बॉक्स हमने टाइट कर दिया है, और ये पुराना गियर बॉक्स है, इसमें एक लोहे की वॉशर है, ये निकाल के हमें नए गियर बॉक्स में लगानी है। वॉशर डाल के पुल्ली इसमें लगा देते हैं, और इसमें जो पुल्ली के बाद स्टड लगा होता है
उसे टाइट कर देते हैं। और साथ में हमें इसमें जो स्टड टाइट करना है उसके अंदर स्प्रिंग वाशर ज़रूर डालनी है ताकि पुल्ली खुल ना सके। नट पुल्ली के अंदर लग गया है, इसे अच्छी तरह टाइट कर लेना है। देखिए पुल्ली के नट को हमने टाइट कर दिया और गियर बॉक्स की पुल्ली में प्ले भी नहीं है क्योंकि हमने गियर बॉक्स नया चेंज कर दिया इसलिए। अब बेल्ट चढ़ा देते हैं इसके ऊपर, पुल्ली के ऊपर, और इसको चला के देखेंगे। पुल्ली पर बेल्ट चढ़ाने के बाद पुल्ली को 3-4 चक्कर हाथ से घुमा लेना है और ये चेक कर लेना है कि बेल्ट जो ठीक तरह से चढ़ गई है, पुल्ली पे से उतर तो नहीं जाएगी। अब एक बार वॉशिंग मशीन का प्लग लगा के इसको ऑन करके हम बेल्ट को और पुल्ली को चेक कर लेते हैं। देखिए बिल्कुल अच्छी तरह चल रही है मोटर और बेल्ट भी बिल्कुल ठीक चल रही है, यानी कि सेटिंग बिल्कुल बढ़िया है। वॉशिंग मशीन को हमने खड़ी कर लिया और ये शाफ्ट चेक कर लेते हैं। शाफ्ट में प्ले बिल्कुल नहीं है और इसका वॉशिंग वाला जो स्पिनर है उसे लगा देते हैं। और पेस्ट टाइट होने के बाद इसके ऊपर इसकी कैप लगा देते हैं। और अब आपको मशीन चेक करके दिखाते हैं। और ये देखिए अब बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है। इसके अंदर कपड़े भी डाल के दिखा देता हूँ आपको। मशीन बिल्कुल ठीक है। अगर आपको इसकी आवाज़ बिल्कुल अच्छी तरह से सुननी है तो हेडफोन का यूज़ कर लें, हेडफोन लगा लें। और वीडियो अगर अच्छी लगी हो उसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।